शुद्ध और स्वच्छ रहता है। और ये देखिए माइलो को अभी गर्मी लगती हुई। अभी हमने ले लिए हैं बर्तन दोस्तों, अभी वापस जाने का टाइम है हमारा। अब हम रख के और चल दिए हैं। हमारे माइलो जी को एकदम गर्मी लग चुकी है, पूरी उनकी जीभ देखिए टक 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 बाहर निकली हुई है, गर्मी लग रही है उनको। और ये रास्ते में जाते हुए हमें मोर दिखे, क्योंकि जैसा मैंने बताया ना आपको, पूरा जंगल से कवर है ये एरिया, जंगल के बीच में जाके है। तो ये हमें एक मोर मिला था, पेड़ पे चढ़ा हुआ था।